एक था संगीत नगर, जहाँ हर हवा में सुर छुपा था। लोग रोते नहीं थे, गाते थे। पेड़ भी तानपुरा बजाते थे। और इस राज्य की शान थी राजकुमारी मेलोडी। मेलोडी जब गाती तो चांद भी रुक कर सुनता था। उसकी आवाज चांदनी से भी नाजुक और तेज तलवार से भी गहरी थी। एक बार एक बूढ़ा सोल्जर मरने वाला था। मेलोडी ने एक सुर छेड़ा और उसकी सांसें वापस लौट आईं। तब से लोग कहते थे, मेलोडी की आवाज में जादू है। फिर आई वो काली रात जब राजमहल में एक साया घुस आया। उसने मेलोडी के गले में हाथ डाला और एक पल में उसकी आवाज चुरा ली। मेलोडी की आवाज गई और साथ में सारा संगीत भी मर गया। बच्चे हंसना भूल गए, बारिश भी बेवजह गिरने लगी। लोग कहते थे, दिल ही टूट गया था सबका। अब मेलोडी सिर्फ होंठों से गाती थी, कोई सुन नहीं सकता था। वो अपनी ही आवाज को तरसती थी, जैसे कोई सागर किनारे बैठा हो। फिर आया एक बुढ़ा बाउल, जिसके बाल सफेद थे पर सुर में आग। उसने कहा, तेरी आवाज एक भूतनाथ संगीतकार ने चुराई है। वो मौत के बाद भी जीता है, सिर्फ एक सुर में। मेलोडी ने अपना सबसे कीमती वीणा उठाया, एक छोटा सा झोला बांधा और निकल पड़ी, सिर्फ एक उम्मीद लेके कि कहीं तो बची होगी उसकी आवाज। एक नदी मिली जो झूठ बोलती थी। उसने कहा, तेरे गले में अब सिर्फ जहर बचा है। मेलोडी ने उसमें डुबकी लगाई और सच निकल आया। एक शैतानी बाजार मिला जहां आवाजें बिकती थीं। वहां एक लड़का मिला जिसकी आवाज बिक चुकी थी। लड़के ने बताया, भूतनाथ ने मेरी आवाज ली थी ताकि वो जिंदा रहे। उसने एक पुराना सुर दिया जो दरवाजा खोलता था। यहाँ लाखों सुरों की लाशें पड़ी थीं। हर लाश से एक पुराना गाना निकलता था, कोई रोते हुए, कोई हंसते हुए। एक कब्र से मेलोडी की माँ का सुर निकला। वो सुनकर रो पड़ी। उस सुर ने उसका वीणा जगा दिया। एक तालाब मिला जिसमें सारे ताले डुबोए हुए थे। मेलोडी ने अपना पहला सुर छेड़ा, ताले खुद ब खुद खुल गए। फिर उसे एक सोने का मोर मिला जो भूतनाथ का पुराना साथी था। उसने कहा, वो तेरी आवाज से डरता है। रास्ते में जंगल में रात ने मेलोडी को घेर लिया। हर पेड़ एक भयानक सुर गाने लगा। फिर मेलोडी एक पुरानी हवेली पहुंची। उस पुराने हवेली में भूतों की महफिल थी। सब पुराने संगीतकार थे जिन्होंने अपनी आवाज खो दी थी। एक भूत ने बताया, भूतनाथ तेरा पुराना दोस्त था। उसने प्यार में धोखा खाया, इसलिए आवाजें चुराता है। फिर मेलोडी को एक बर्फ का महल मिला जहां सारे सुर जम गए थे। मेलोडी के आंसू से बर्फ पिघल गई। आखिरकार पहुंची भूतनाथ के दरबार में, जहां हर दीवार एक पुराना सुर दोहराती थी। मेलोडी की आवाज एक शीशा के पिंजरे में बंधी हुई थी, एक चांदनी का गोला रोती हुई। भूतनाथ का चेहरा दिखा। वो एक पुराना जवान था जिसका दिल टूट चुका था। उसने कहा, अगर तू मुझे अपना सबसे दर्दनाक सुर दे दे तो तेरी आवाज वापस कर दूंगा। मेलोडी ने अपनी माँ का मौत का सुर छेड़ दिया। वो सुर इतना दर्दनाक था कि भूतनाथ के आंसू निकल आए। भूतनाथ को अपनी माँ की याद आई। उसका दिल पिघल गया। उसने पिंजरा खोल दिया। मेलोडी ने पहला सुर गाया, पूरा दरबार गूंज उठा। उसकी आवाज वापस आ गई और पहले से भी प्यारी। भूतनाथ ने उसे माफ कर दिया। वो वापस इंसान बन गया। दोनों मिलकर संगीत नगर वापस आए। पूरा नगर रुककर उन्हें देखता रह गया। मेलोडी ने एक सुर छेड़ा, पूरा संगीत नगर गूंज उठा। बच्चे हंसने लगे, बारिश भी ताल में गिरने लगी। भूतनाथ ने पहली बार खुशी से गाया। सोने के मोर ने डांस किया, पहली बार खुशी से। मेलोडी ने एक नया म्यूजिक बॉक्स बनाया जो हमेशा नए सुर बजाता रहेगा। भूतनाथ को दोस्ती का क्राउन मिला। अब हर रात महफिल होती है। मेलोडी हर रात चांद को लोरी गाती है। मेलोडी ने कसम खाई, किसी की आवाज कभी नहीं छुपाएगी। संगीत नगर अब हमेशा गाएगा। और आज भी जब रात होती है, एक राजकुमारी बालकनी पर खड़ी होती है, एक सुर छेड़ती है और पूरा संगीत नगर जवाब देता है, हम कभी गाना नहीं भूलेंगे।
फिर एक सांस में पूरा नगर गूंज उठा, बच्चे हंसने लगे, बारिश भी ताल में गिरने लगी, क्योंकि मेलोडी की आवाज वापस आई थी और साथ में लाई थी हर टूटा हुआ दिल।